टॉयलेट की तरबियत छोटे बच्चों में आंतों और मसाने का कंट्रोल एक बतदरीज सीखने का अमल है अगर आपको मालूम हो कि आपके बच्चे में दर्ज ऐल हैं, जैसे दिन के वक्त तकरीबन दो घंटे तक खुशक रहना सादा हिदायत पर अमल करें जो आपको इशारों या अल्फाज के साथ टॉयलेट जाने की जरूरत दिखा रही हैं। टॉयलेट जाने में दिलचस्पी रखना काफ़ी हद तक मुतव आंतों की हरकत होना या जब डायपर गंदा या गीला हो तो बेचैनी महसूस करना ये वक्त है कि आपके बच्चे को डायपर्स को अलविदा कहने में मदद करें। टॉयलेट की ट्रेनिंग के लिए तैयार होना सबसे पहले एक मुनासिब पॉटी हासिल करें और उसे एक मुकर्रा जगह पर फिक्स करके छोड़ दें, जहां आपका बच्चा आसानी से उस तक पहुंच सकता है एक पॉटी सीट जिसके सामने पेशाब वाला गार्ड है छींटे उड़ने से रोकने के लिए लड़कों के लिए बेहतर है अगर आप अपने बच्चे को बाल टॉयलेट इस्तेमाल करने की तरबियत देते हैं अपने बच्चे के पैरों के नीचे सहारे के लिए एक स्टेप स्टूल के साथ उस पर बच्चों की टॉयलेट सीट लगाएं। टॉयलेट की तरबियत कैसे शुरू करें? कदरे गर्म मौसमों में ट्रेनिंग शुरू करे आपका बच्चा कदरे कम तह पहन सकता है जिसे पहनाना और उतारना आसान होता है मुद्दत का इंतखाब करें जब अपने बच्चे की ट्रेनिंग के लिए आपके पास रोजाना कुछ फारिग वक्त हो अपने बच्चे को पॉटी से वाकिफ़ होने दें। टॉयलेट जाने का बहाना करके और टॉयलेट जाने के मराहल से गुजारते हुए 31 उसे इस पर बैठाकर उसके साथ खेलें। जब आप और आपका बच्चा तैयार हो जाए 33 थ्री ये ट्रेनिंग शुरू करने का वक्त है शुरू करने के लिए आप इसके पॉटी करने के मामूल के मुताबिक उसे टॉयलेट जाने का कह सकते हैं फिर टॉयलेट के वक्त को आहिस्ता आहिस्ता उसके रोजमर्रा के मामूल में शामिल करें मिसाल के तौर पर जागने के बाद खाने के बाद या सोने से पहले माँ और कैटी ने अपना नाश्ता खत्म कर लिया है मम कैटी के साथ टॉयलेट ट्रेनिंग का मामूल शुरू करती हैं। मम कैटी को पॉटी पर बिठाती हैं और उसके साथ रहती हैं। पहले पाखाने की तरबियत देना आसान होगा जब आपका बच्चा पाखाना आने की अलामत जाहिर करता है उससे पूछो कि क्या उसे जरूरत महसूस हो रही है और उसे पॉटी पर बैठने की तरगीब बैठने का मुनासिब अंदाज फुजला पाखाना के अखराज में आसानी पैदा करता है कोहनियों को घुटनों पर रखते हुए उसके कूल्हों को घुटनों के नीचे रखें, सीधे बैठें और पेट में हवा भरते हुए जोर लगाएं। टॉयलेट जाने के मराहिल अपने बच्चे से टॉयलेट के इस्तेमाल में शामिल मराहिल की वजाहत करें। सबसे पहले जब आपका बच्चा आपको बताता है कि उसे टॉयलेट जाने की जरूरत है उसे टॉयलेट या पॉटी में ले जाएं। उसकी पतलून नीचे खींचने में उसकी मदद करें। टॉयलेट सीट या पॉटी पर बैठाए फिर पोच कर साफ करें पतलून को ऊपर खींचे टॉयलेट फ्लश करें और हाथ धोएं। लड़कों को पेशाब करना सिखाने के अगर वो बैठने की पोजीशन में हो तो ये आसान हो सकता है आप उसे छींटे उड़ने से बचाने के लिए उजू तनासुल दबाना भी सिखा सकते हैं कुछ बच्चे अपने डायपर्स उतारने में मुजाहत कर सकते हैं आप उन्हें पहले डायपर के साथ पॉटी पर बैठने की इजाजत दे सकते हैं आप गंदा डायपर पॉटी में गिरा सकते हैं और बच्चे को उसे देखने दे सकते हैं जब आपका बच्चा उसका आदि हो जाए आप उसका डायपर खोल सकते हैं और उससे पहले कि वो उस पर बैठे पहले डायपर पॉटी में डाल दें। बच्चे आमतौर पर पाखाना करते वक्त वो पेशाब भी करते हैं ताके आप उन दोनों को एक ही वक्त में ट्रेनिंग दे सकते हैं दिन के वक्त कॉटन ट्रेनिंग पतलून इस्तेमाल करने पर गौर करें जब आपका बच्चा गीली या गंदी पतलून के साथ बेचैनी महसूस करता है वो पॉटी को ज्यादा आसानी से कबूल करेगा कोई दबाव नहीं ज्यादा हौसला अफजाई अगर आपका बच्चा पॉटी पर बैठने से मुजाहिमत करता है तो उसे मजबूर ना करें बाद में दोबारा पूछें। शुरू में जब वो पॉटी पर हो अपने बच्चे के साथ रहें और उससे बात करके कहानी पढ़ के या उसके साथ खेलकर उसे मजीद पुरसुकून बनाएं। जब आपका बच्चा पॉटी को कामयाबी से इस्तेमाल करता है तो उसकी तारीफ करें। अगर वो कामयाब नहीं होता अगर चाहे वो चंद मिनट के लिए पॉटी पर बैठी हो आपको अब भी उसके सब्र की तारीफ करनी है और उसे करने दो अगर आपका बच्चा गलती से अपनी पतलून गंदी या गीली कर देता है बस सुकून से उसे साफ कर दें और उसे टॉयलेट इस्तेमाल करने के मराहिल याद दिलाएं। याद रखें टॉयलेट ट्रेनिंग का मकसद बच्चों को खुद पर काबू पाने में मदद देना है उन्हें मजबूर ना करें और ना ही उन पर चीखें सब्र से काम लें और हर रोज अपने बच्चे के साथ मश्क करें ये बात यकीनी बनाएं कि आपके बच्चे की गजा में काफ़ी मकदार में फाइबर और सियाल शामिल है ये खास तौर पर टॉयलेट ट्रेनिंग के अमल में आतों की हरकत और पेशाब में मदद करता है मज़ीद जानने के लिए बर करम हमारी वेबसाइट www.fhs.gov.hk पर तशरीफ लाएं। ये वीडियो डिपार्टमेंट ऑफ हेल्थ की फैमिली हेल्थ सर्विस की तरफ से तैयार की गई है